हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। आज हमारे पास आया था 15 प्रो मैक्स और इसके अंदर प्रॉब्लम ये थी कि ये इसकी डिस्प्ले पूरी टूट गई थी और ये इसकी पूरी बॉडी थी, ये पूरी बॉडी जो टूट गई थी और हमने इसकी पूरी बॉडी और डिस्प्ले चेंज करी है। क्वालिटी आप देख सकते हो, ये कितनी ज़बरदस्त क्वालिटी हमने लगाई है कि कल को अगर आप सेल करते हो तो ज़्यादा पता नहीं चलेगा आपको। और ये आप देख सकते हो, डिस्प्ले हमने चेंज करी है, कितनी ज़बरदस्त क्वालिटी की हमने जो है डिस्प्ले लगाई है। बॉडी की क्वालिटी देख सकते हो कितनी ज़बरदस्त है। और ये भाई का ये फ़ोन था। भाई पूरा फ़ोन चेक कर लिया आपने? हाँ, फ़ोन तो मैंने पूरा चेक कर लिया है, सब प्रॉपर वर्क कर रहा है। और जिस रेट पे दानिश भाई ने किया है उस रेट में मैंने काफ़ी जगह इंस्टाग्राम पे देखा था, कोई कर नहीं पा रहा था। तो फिर मैं इनके पास आया और बहुत बढ़िया काम किया इन्होंने।